यस स्टूडेंट्स, आज हम साउंड ऑफ वोवल्स में ई अल्फ़ाबेट्स का पढ़ेंगे. नाउ ओपन योर स्पेक्ट्रम बुक, ओपन पेज नंबर 6, रीड अलाउड. अब आप मैम के साथ पढ़ेंगे ई अल्फ़ाबेट से कौन कौन से वर्ड्स बनते हैं. फर्स्ट पिक्चर हमारी किस चीज़ की है? बेड. तो क्या होगी बेड की स्पेलिंग? BED, बेड. सेकेंड इज लैग. लैग की स्पेलिंग क्या होगी? LEG, लैग. पेन, PEN, पेन. ए पेन ऑन ए बेड. बेड के ऊपर क्या रखा है? पेन. सेकेंड इज बेल्ट, BELT, बेल्ट. नेक्स्ट इज नेक, NECK, नेक. टेंट, TENT, टेंट. अब इसमें हमें क्या दिया हुआ है? गर्दन पर बेल्ट है ना, तो क्या हो जाएगा? ए बेल्ट अराउंड ए नेक. बेल्ट, नेक. कौन से वर्ड्स हमारे? ई वाले. अब हम करेंगे प्रैक्टिस टाइम. फर्स्ट इज लेमन, LEMON, लेमन. सेकेंड इज पेंसिल, PENCIL, पेंसिल. थर्ड इज नेस्ट, NEST, नेस्ट. फोर्थ इज अम्ब्रेला, UMBRELLA, अम्ब्रेला. नेक्स्ट इज टेम्पल, TEMPLE, टेम्पल. नेक्स्ट इज ज़ेब्रा, ZEBRA, ज़ेब्रा. अब आपको ये एक्सरसाइज अपनी बुक में फिल करनी है. मैम आपका वर्क चेक करेगी. थैंक यू.